जोरदार शॉट मूड 6 जोरदार शॉट यकीनन फील्डरमध्ये बदलला बाजूका संचार इशारे जारी शामिर साथ है ना हाँ चलो फारूक करे चक्राणी को पीछे के थे यकीन करें कि कलंदर बाजाई तारीफ आकर सत्ती न के खड़ा करने में लगी है संगत हम तो के का बाबा नो इशारे बाहर के मुंबई में तो टीम में बाहर खेलता है जब बाहर में जान दो है जब बाहर पीछे के 100 रुपए आ गए बैट्समैन के बस अब पैसा आया माल करंट तुझेगा करंट तुझे सा जोरदार शॉट आउट थे खतरो आया आउट तमाम बेहतरीन बॉलिंग जानी पारा इकबाल इजाजत में जो कशन चरण सिंह स्कोर 54 रन सिंह छक्को खाइए आउट करे दो स्त्री वांगुर टच करे मथे रखता बस खामोश मूवी दी हले इम्तियाज लोकेशन नो बॉल चरण सिंह स्कोर में 70 रन से निवादार स्कोर वो ये इधर से एफजीटी 61 रन सिंह दिसू आने ना एक छक्को खाले थे आने विकेट वो पो आउट होने खतरो ना है ना तेज बॉल है फील्डर खुश हो अरे अला जोरदार शॉट सेंटर मौजूद है स्कोर में 1 रन से वाधारो स्कोर 62 रन से विनिंग जो जोरदार शॉट यकीनन आउट थे खतरो ये भाई आवाज सुबह आउट था जोरदार शॉट बॉल बड़े हुए राजा ने फील्डर मोकली इसलिए नीचे हलाई वेलकम के इजाल और बॉल खत्म इम्तियाज का चरण सिंह स्कोर में 6 रन से निवादार स्कोर हफ्ते 4 माना 74 यानी कि 5 ओवर जारी बेहतरीन बॉलिंग समझो
वाइट